दोस्तों हेमंत मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। और ये ब्लूटूथ एक स्पीकर आया है, इसमें चार्जिंग जैक की प्रॉब्लम है, लेकिन चार्जिंग जैक इस पर नहीं लगेगा, तो हम एक अलग से जैक इसमें लगाएंगे। आप देखिए, यहाँ से इसको हटाएंगे क्योंकि यहाँ पर इसके पेच हैं। देखिए दोस्तों, खोलते हैं यहाँ से। देखिए दोस्तों, इसको खोल चुके हैं। अब इसके सारे वायर निकालेंगे। देखिए दोस्तों, पूरी प्लेट निकाल ली है। अब आगे इसका आप देखेंगे, यहाँ पर प्रिंट नहीं है, तो अलग से जैक लगाएंगे। देखिए दोस्तों, पॉजिटिव यहाँ से लेंगे। और नेगेटिव तो आप कहीं से भी ले सकते हैं, जहाँ पर भी ग्राउंड आ रहा हो वहाँ से ले सकते हैं। इस प्रकार से हमने यहाँ सेट कर दिए हैं। अब हम इसको इसी में फिट करेंगे। दोस्तों, हम यहाँ से इसमें स्वैप करेंगे। और सुराख करने के बाद इसके जैक को हम अंदर लगा देंगे। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ ये जैक को फिट कर दिया है, देख सकते हैं। अब इसके बाद हम इसके कनेक्शन पॉजिटिव में पॉजिटिव, नेगेटिव में नेगेटिव लगाएंगे। हम यहाँ पर ये चेक कर लेते हैं, और मीटर इसमें चेक करेंगे सप्लाई आ रही है या नहीं। देखिए दोस्तों, सप्लाई आ रही है, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव। हमको यहाँ से पॉजिटिव में पॉजिटिव को कनेक्शन देना है, नेगेटिव को नेगेटिव में। देखिए दोस्तों, मैंने नेगेटिव में नेगेटिव, पॉजिटिव में पॉजिटिव लगा चुका हूँ। अब देखते हैं हमारी चार्जिंग आई है या नहीं आई है। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें चार्जिंग आ गई है। अब हम इसको पैक करेंगे और उसके बाद फिर चेक करेंगे, फिर देखते हैं। देखिए दोस्तों, अब मैंने इसको पैक कर दिया है, फिर दोबारा चेक करते हैं। देखिए, और इसमें चार्जिंग आ चुकी है। हमारा ये साइड ब्लूटूथ डिवाइस ओके हो चुका है, देख सकते हैं दोस्तों। और हेमंत मोबाइल टेक्नोलॉजी में आगे के लिए वीडियो के देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि मैं आपको नई से नई वीडियो दिखा सकूं। धन्यवाद।